एक तोता और बगुला बहुत अच्छे दोस्त थे। एक दिन तोता और बगुला मिलकर घूमने निकले। दोनों एक छोटे से गांव पहुंच गए जहां हरियाली और खेतों की खुशबू थी। तोता खुशी से बोलता, कितना सुंदर गांव है। बगुला ने कहा, चलो तलब देखें। तलब के पास दोनों ने थोड़ा आराम किया। तोता पेड़ पर बैठकर गांव के बच्चों को खेलते देखता रहा और बगुला पानी में मछली ढूंढता रहा। शाम होते ही दोनों ने सोचा, आज का दिन बहुत अच्छा था। वापस जाते हुए तोता बोला, दोस्त, हर गांव में कुछ अलग कहानी होती है। बगुला मुस्कुराया और हम दोनों उसका हिस्सा बन गए।